भाई 24 अगस्त यानी आज मौसम खराब होने के अलर्ट से हमारे स्कूल की छुट्टी होती है, तो इस छुट्टी के भी हम पूरे मजे लेते हैं। और ये देखो गाइस, आज का कुछ ऐसा मौसम हो रखा है। फिर हम सब भाई मिलके चल देते हैं मार्केट की ओर, क्योंकि मुझे अपने फोन के हालचाल पूछने जाना है। तो तनतना के हम लोग भी पहुंच जाते हैं मोबाइल वाली शॉप पे। और ये भैया मेरे फोन को दोबारा जिंदा कर रहे थे। अरे इन्होंने तो पूरे फोन को नंगा कर दिया। तो फाइनली गाइस मेरा फोन बनके रेडी हो चुका है, लेकिन पता नहीं इसको पूरा रबर से पैक कर रखा है। अच्छा। और फोन रिपेयर होने के बाद तो सच में मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। फिर मार्केट में मेरा दोस्त मिल जाता है और फिर हम दोनों मिलके काफी बकचोदी करते हैं। ये तो कुछ अलग ही है भाई। और फिर काफी देर घूमने के बाद मैं अपने भाई के साथ घर की ओर आ जाता हूँ।